क्या तुमने कभी ध्यान दिया कि जब भी हमें कोई तेज आवाज सुनाई देती है तो हमारी पलकें अपने आप बंद हो जाती है? लेकिन ऐसा क्यों होता है, तो आओ जानते हैं। दरअसल हमारी आंखें बहुत सेंसिटिव होती है और बहुत नाजुक भी, इसलिए इन्हें सुरक्षा की जरूरत होती है। तेज आवाज एक वार्निंग होती है कि पास में कुछ गिर रहा है या तुम्हारी ओर उड़ रहा है, और हमारा ब्रेन हमारी आंखों को जल्दी से बंद करने के लिए सिग्नल भेजता है ताकि आंखों को कोई भी नुकसान न पहुंचे। और इसका कनेक्शन हमारे पूर्वजों से भी है। दरअसल हमारे पूर्वज जंगल में रहते थे जहाँ हर तरफ खतरा होता था, और पेड़ों की तेज आवाज या उड़ते हुए कंकड़ पत्थर से बचने के लिए उनकी पलकें अपने आप झपक जाती थी ताकि उनकी आंखें सुरक्षित रहे और वो तेजी से खतरे को भांपकर वहाँ से भाग सके या बच सके। यानी कि तेज आवाज सुनने पर हमारी पलकों का झपकना एक नेचुरल पावर है जो कि हमें अपने पूर्वजों से मिली है।